बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज बात करेंगे अगले चंद रोज़ मुल्क भर के मौसम और इसके साथ ही मगरबी हवाओं के नए ताकतवर सिलसिले, बारिशों और बर्फ़बारी के बारे में। तो आपसे गुजारिश है कि मौसम की ताज़ा तरीन और सही अपडेट्स के लिए इस वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन बटन को प्रेस कर दें। शुक्रिया। सबसे पहले बात करते हैं मानसून 2021 की। तो मानसून अपनी खट्टी मीठी यादों के साथ इस वक्त पाकिस्तान से जा चुका है। इस दौरान मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में बहुत ज़बरदस्त बारिशें हुई, जबकि बाज़ इलाके अच्छी बारिशों से महरूम रहे। महकमा मौसमियात की रिपोर्ट के मुताबिक अगले चंद रोज़ कराची और कोयटा समेत सिंध और बलोचिस्तान के तमाम इलाकों में मौसम खुश्क रहेगा, जबकि पंजाब में भी अक्सर मकामात पर मौसम खुश्क रहने का इम्कान है। ताहम 2 रोज़ बाद बलाई खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में चंद मकामात पर बारिश हो सकती है। मगरबी हवाओं का नया और ताकतवर सिलसिला रवां हफ्ते के आखिर में मुल्क के बलाई इलाकों में दाखिल होगा। ये सिलसिला इंतहाई ठंडी हवाओं पर मुश्तमिल होगा, जिसके बायस अगले सिस्टम के बाद मुल्क के बलाई इलाकों में बाकायदा तौर पर सर्दी का सिलसिला शुरू होने का इम्कान है। इस दौरान वस्ती इलाकों में भी दिन के दर्जा हरारत तो नॉर्मल रहेंगे, ताहम रात के दर्जा हरारत में वाज़ह कमी होगी, जबकि शुमाल की ठंडी हवाओं के बायस रात और सुबह सवेरे मौसम सर्द होगा। बारिशों की बात करें तो इतवार से मंगल के दौरान पेशावर, कोहाट, बन्नू, दीर, सवात, चित्राल, मानसहरा, एबटाबाद, हरीपुर, मर्दान, सवाबी, बालाकोट, शांगला, गलियात, मरी, इस्लामाबाद और कश्मीर में रावलाकोट, बाग, मुजफ्फराबाद, कोटली, गढ़ी दुपट्टा, जबकि गिलगित बल्तिस्तान के तमाम इलाकों में तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ ज़बरदस्त बारिशें, जबकि बाज़ इलाकों में शदीद बारिश का इम्कान है। मगरबी हवाओं के सिलसिले के बायस खैबर पख्तूनख्वा और गिलगित बल्तिस्तान के बुलंद पहाड़ों पर ज़बरदस्त बर्फबारी का भी इम्कान है। शदीद बारिशों के बायस खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के पहाड़ी इलाकों में लैंड स्लाइडिंग और नदी नालों में तोग़यानी का खतरा है। इतवार से मंगल के दौरान जनूबी कश्मीर, खित्ता पोठोहार के इलाकों में भी चंद मकामात पर आंधी और गरज चमक के साथ बारिश हो सकती है, जबकि मुल्क के दीगर इलाकों में मौसम खुश्क रहेगा। मौसम की ताज़ा तरीन अपडेट से बाखबर रहने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन बटन को भी प्रेस कर लें। अल्लाह हाफिज़।